दवा कंपनियों, डॉक्टरों और दवा विक्रेताओं के बीच गठजोड़ के कारण कंपनियां अपनी दवाएं लिखने के लिए डॉक्टरों को महंगे उपहार और परिवार सहित विदेश में छुट्टियों तक का लालच देती हैं। मध्य प्रदेश में अमानक कोल्ड्रिफ सिरप से 23 बच्चों की मृत्यु के मामले में भी कुछ ऐसा ही है। आरोपित डॉक्टर प्रवीण सोनी ने सभी बच्चों को कोल्ड्रिफ ही लिखा और पत्नी के मेडिकल स्टोर से दवा लेने का दबाव बनाता था। डॉक्टर प्रवीण सोनी के अधिकतर पर्चों पर कोल्ड्रिफ लिखा मिला है। चैनल को सब्सक्राइब करें।